हेलो गाइस, काफी दिन के बाद वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मेरा कॉलेज स्टार्ट हो चुका है और 2-3 दिन से मेरे सेकेंड ईयर की क्लासेस लगने भी स्टार्ट हो चुकी हैं। तो हमारे शहर में बहुत ज्यादा बारिश हो रही है। इतनी ज्यादा बारिश हो रही है कि पूरे शहर में पानी भरा हुआ रहता है, जिसकी वजह से ऑटो भी नहीं मिलती और वहां पर इतनी देर तक खड़े रहना पड़ता है। उसकी वजह से फिर हम लेट आते हैं। तो ये कुछ आज की क्लिप्स है। आज इतनी ज्यादा बारिश नहीं आई थी, कमी आई थी, पर फिर भी ऑटो के लिए मेरे को आज भी इतनी ही देर खड़े रहना पड़ा और तब जाके मेरे को फिर ऑटो मिली। फिर मैंने आके थोड़ा रेस्ट किया। फिर शाम को मम्मी ने बनाया मस्त मस्त खाना।